अगर आपकी कार में साउंड आ रहा है राइट लेफ़्ट टर्न लेते वक्त, तो आपको कुछ नहीं कराना है, आपको स्टीयरिंग रैक चेंज कराना होगा। क्योंकि हमने यहाँ पर देखिए डिज़ायर का जॉकी निकाला, ये अब इंस्टॉल करेंगे नया जेन्युइन स्टीयरिंग रैक। मारुति का है ये, ओरिजिनल है। ओके, इसकी प्राइस की बात करते हैं हम, तो 9,080 रुपये प्राइस है। ये नंबर देख सकते हैं, नोट कर सकते हैं आप, जो कि ओरिजिनल जेन्युइन है। ओके, और यही दलाना जेन्युइन, और ये पुश किट है जो कि सस्पेंशन में आएगी अपनी, ये भी इंस्टॉल कराना है।